Very pleasant good morning all of you guys. How are you doing all? I hope that you all staying well, you all staying safe, you all staying healthy, you all staying happy. I am Dr. Arun. You are watching the essential knowledge for you. You are most welcome to my YouTube channel. If you are new to our YouTube channel, if you haven't subscribed our YouTube channel yet, so don't forget to subscribe our YouTube channel and don't forget to hit the bell icon button for watch more videos. सो आई एम बैक ब्रिंग विद एनी वीडियो अगेन गाइस। सो गाइस मैं आ चुका हूँ एक और वीडियो के साथ गाइस। सो गाइस आप सभी का वेलकम है हमारे यूट्यूब चैनल में। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हैं, नए सब्सक्राइबर हैं, तो हमारे यूट्यूब चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ में जो बेल आइकन बटन है उसको प्लीज़ प्रेस करना बोलें, क्योंकि मैं यूट्यूब चैनल पर डेली में कोई ना कोई ऐसे वीडियो डालता है। तो गाइस आज वीडियो में बात करेंगे हमदर्द कंपनी ऐसे प्रोडक्ट के बारे में, ऐसी मेडिसिन के बारे में, ऐसे टॉनिक के बारे में, ऐसे सिरप के बारे में, ऐसे शरबत के बारे में, जो कि आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल हो सकता है गाइस। आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा लाभदायक हो सकता है गाइस, चाहे वो लेडीज़ है चाहे वो जेंट्स है, दोनों के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल हो सकता है गाइस। सो गाइस हम बात करेंगे हमदर्द कंपनी के शरबत उन्नाव के बारे में, जो कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। सो आज की वीडियो में यही मैं डिस्कस करूँगा, आपको बताऊँगा किस डिजीज में इसका जो है यूज़ किया जाता है, किन बीमारी से ज़्यादा काम आता है, क्या आपको इसका लिए मिलेगा और कैसा आप इसका यूज़ आप कर सकते हैं, कैसे आपको लेना है, कितनी डोज आपको यूज़ करनी है, कितने मेल आपको लेनी है, किसके साथ आपको यूज़ करनी है, कितनी टाइम आपको यूज़ करनी है और कब तक आपको यूज़ करनी है, कितने में तक आपको यूज़ करनी है, कितने में तक आपको लेनी है, कितनी MRP में आपको अवेलेबल मिलेगा टॉनिक गाइस। सो गाइस इसके क्या इसमें कॉम्बिनेशन आपको देखने मिला है। सो गाइस इसकी कंप्लीट नॉलेज मैं आपको दूंगा। सो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो शेयर जरूर करें। चैनल पे नए चैनल को प्लीज़ शेयर जरूर करें, फॉलो जरूर करें। So guys, I hope you will like this video. So keep watching this video and keep sharing this video and keep spreading this video and do share this video everywhere and do spread this video everywhere. So guys चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। So let's start this video guys। को बता देता हूँ किस डिजीज में टॉनिक को यूज़ किया जाता है, किन बीमारी से ज़्यादा काम आता है शरबत गाइस और क्या आपको इस तरह से मिलेगा। So guys पहले को बताता हूँ किस डिजीज में टॉनिक को यूज़ किया जाता है। So guys ये स्पेसिफिकली गाइस ब्लड प्यूरीफाई के लिए बहुत ही अच्छा टॉनिक है। अगर हम बात को ब्लड में कोई भी इन्फेक्शन जैसे हो जाता है, कोई भी संक्रमण जैसे हो जाता है गाइस और काफ़ी लंबे समय से आपको रहा लाइक बॉल जैसे आपको जैसे स्किन पे निकल रहे हैं, लाइक फोड़े जैसे निकल रहे हैं, एप जैसे आपको हो रहे हैं, फुंसी से निकल रही है, लाइक सोरेसिटीज के लिए बहुत अच्छा टॉनिक है जी। लाइक एक्जिमा डिजीज में यूज़ आप कर सकते हैं गाइस। लाइक बात करो ड्राई ईचिंग जैसे आपको रहती है, लाइक इंटेंस ईचिंग जैसा आपको रहेगा, काफ़ी लंबे समय आपको ईचिंग जैसा आपको रहेगा, हॉल बॉडी ईचिंग जैसा आपको रहती है गाइस। लाइक बात करूँगा आर्टिकुलेट डिजीज में इसके यूज़ आप कर सकते हैं गाइस। लाइक बात करूँगा जैसे कि एक्ने जैसे हो जाते हैं, वहाँ से जैसे निकल आते हैं, कील मुँह से जैसे निकल आते हैं, उस डिजीज़ के लिए भी जो है इस टॉनिक को यूज़ आप कर सकते हैं गाइस। लाइक इम्यूनिटी बूस्टर भी है, जैसे कि रोग प्रतिरोधक शक्ति जो होती है उसको जो है स्ट्रॉन्ग करने के लिए, बढ़ाने के लिए, इंटेंसीफाई करने के लिए, इंक्रीज करने के लिए बहुत अच्छा टॉनिक है ये। लाइक बात करूँ गाइस ये कफ डिजीज़ के लिए भी यूज़ आप इसको कर सकते थे। कफ डिजीज़ जैसे हो जाती है उसके लिए भी इस टॉनिक को यूज़ आप कर सकते थे। कफ डिजीज जैसे स्पैस्मोटिक कफ जैसे आपको रहती है, हैकिंग कफ जैसे आपको रहती है, ड्राई कफ जैसे आपको रहती है, वीट कफ जैसे आपको रहती है, लाइक कफ जैसे कैसे भी आपको हो रही है उसके लिए बहुत ही अच्छा टॉनिक है ये। लाइक फेट लॉस के लिए बहुत अच्छा टॉनिक है। फेट लॉस जब आपको करना है, जैसे वेट आपका बढ़ते जा रहा है, ओबेसिटी डिजीज के लिए बहुत अच्छा टॉनिक है, मोटापा जैसे बढ़ जाता है उसके लिए बहुत ही अच्छा टॉनिक है ये। लाइक मैं बात करूँ गाइस कैंसर डिजीज के लिए भी इसको जो है यूज़ आप कर सकते हैं गाइस, उसके लिए भी बहुत अच्छा टॉनिक है ये। लाइक स्वाइलिंग डिजीज के लिए बहुत अच्छा टॉनिक, जैसे सूजन जैसे आ जाती है शरीर में, गोनोरिया डिजीज के लिए बहुत अच्छा टॉनिक है ये। लाइक मैं बात करूँ एंग्जाइटी डिजीज के लिए बहुत अच्छा टॉनिक, जैसे कि बात करूँ चिंता जैसे आपको रहती है, लाइक डिप्रेशन के लिए भी यूज़ इसको कर सकते हैं गाइस। अवसाद डिजीज के लिए यूज़ आप इसको कर सकते हैं गाइस। लाइक लॉस ऑफ एपेटाइट के लिए यूज़ आप इसको कर सकते हैं, भूख जैसे कम लगती है गाइस उसके लिए भी इसको जो है यूज़ आप कर सकते हैं। मेरे डिजीज में इस टॉनिक को यूज़ आप कर सकते हैं। अनिंद्रा जिसे हम कहते हैं, नींद आना जिसे हम कहते हैं हिंदी लैंग्वेज, उसके लिए बहुत अच्छा टॉनिक। लाइक मैं बात करूँ नींद जैसे सही नहीं आ पाएगा, जैसे सो भी जाते हैं तो आपकी आँख खुली रहती हैं और आप जो रिलैक्स नहीं कर पा रहे हैं, जैसे कि रात भर आप बैठे रहते हैं, तो उसके लिए बहुत अच्छा टॉनिक है, उसमें भी जो है इस टॉनिक को यूज़ आप कर सकते हैं गाइस। लाइक ये नर्वस सिस्टम के लिए बहुत अच्छा टॉनिक, जैसे नर्वस सिस्टम को जो है बेटर बनाने के लिए, स्ट्रॉन्ग करने के लिए बहुत अच्छा टॉनिक है ये। लाइक वेट लॉस के लिए बहुत अच्छा टॉनिक, जैसे वेट को बढ़ाने के लिए, वेट को गेन करने के लिए इस टॉनिक को यूज़ आप कर सकते हैं। जैसे कि मैंने वेट को लॉस करने के लिए भी जो है इसको यूज़ आप कर सकते हैं, वेट को जो है गेन करने के लिए इस टॉनिक को यूज़ आप कर सकते हैं गाइस। प्रेगनेंसी टाइम में टॉनिक को यूज़ आप कर सकते हैं। लाइक बात को गर्भ अवस्था में टॉनिक को यूज़ आप कर सकते हैं। लाइक बात अगर इसका आप यूज़ आप करते हैं, लाइक इससे आपको क्या फ़ायदा मिलेगा, लाइक आपके जो इन्फेंट जो आपको शिशु जो होगा उसको अच्छा नरिशमेंट मिल पाएगा, लाइक उसको जो है न्यूट्रिशन अच्छे मिलेंगे इससे। तो गाइस इसको जो यूज़ आप कर सकते हैं प्रेगनेंसी टाइम में इस टॉनिक को यूज़ आप कर सकते हैं गाइस। हेडेक डिजीज में टॉनिक को यूज़ आप कर सकते हैं। सिर दर्द जैसा आपको रहता है, काफ़ी लंबे समय से आपको रहा है, वो ठीक नहीं हो पा रहा है, क्रॉनिक हेडेक जैसा आपको रहता है, लाइक पेन कर लेके आप थक चुके हैं, एलोपैथिक मेडिसिन लेके थक चुके हैं गाइस, आप इंजेक्शन वगैरह लगा के थक चुके हैं गाइस। सो गाइस हेडेक डिजीज के लिए बहुत ही अच्छा टॉनिक है। सो गाइस हेडेक में आपको जो है रिजल्ट आपको बहुत अच्छा मिलेगा इसका। हाइपरथेमिया कंडीशन में टॉनिक को यूज़ आप कर सकते हैं। हाइपर सेंसिटिविटी कंडीशन में टॉनिक को यूज़ आप कर सकते हैं गाइस।
लाइक मतलब कोरिया जैसा हो जाता है, जुकाम जैसा हो जाता है गाइज, लाइक फीवर जैसा हो जाता है, बुखार रोग जैसा हो जाता है गाइज, लाइक बात को कफ डिजीज जैसा हो जाती है, खांसी रोग जैसा हो जाता है काफ़ी लंबे समय से आपको हो रहा है, क्रॉनिक से डिजीज आपको हो रही है गाइज ये, और ये ठीक नहीं हो पा रहेगा। उस डिजीज में इसको जो है यूज़ आप कर सकते हैं गाइज। ब्लड सर्कुलेशन को जो है बेटर बनाने के लिए, इंटेंस करने के लिए, तेज करने के लिए बहुत ही अच्छा टॉनिक है। चेस्ट पेन जैसा कहता है, छाती में जैसे से आपको हो रहा है, काफ़ी लंबे समय से आपको हो रहा है, वो ठीक नहीं हो पा रहा है और हमको पता नहीं चल पा रहा है आपको मेरे को क्या बीमारियाँ हो रही है। सो भाई चेस्ट पेन के लिए बहुत ही अच्छा टॉनिक है। लाइक बात एंटी कैंसर के लिए बहुत अच्छा टॉनिक है, स्किन का कैंसर जैसे हो जाता है, एंटी कैंसर के लिए बहुत ही अच्छा टॉनिक है, उसमें भी आप इसका यूज़ आप कर सकते हैं गाइस। सो गाइस आपको बता दूं क्या कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिलेगा इस टॉनिक का। सो गाइस जैसे कॉम्बिनेशन में जो है जूहू बी फ्रूट जैसे कि इसमें कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिलेगा, जो कि एक फल है गाइस, जो कि एक जो है बात करें कि जो है छोटा सा एक फल होता है, एक बेर टाइप का होता है, जो कि इसमें कॉम्बिनेशन दिया होगा। सो गाइस इसमें जो है विटामिन की सबसे ज़्यादा इसमें जो है भरपूर मात्रा में जो है क्वांटिटी इसकी होती है। लाइक इसमें विटामिन B1, विटामिन B2, विटामिन B6, विटामिन B7, विटामिन B12, लाइक इसमें जो है कुछ ऐसे विटामिन आपको देखने को मिलेंगे जो कि आपकी बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल हो सकता है, बहुत ही लाभदायक हो सकता है। सो गाइस मैंने इसको जो आपको बता दी गाइस, और इन डिजीज में इसको जो है यूज़ किया था गाइस। सो गाइस आपको बता दूं कैसे आपको जो है यूज़ करना है, कितने ml आपको यूज़ करना है गाइस, और कितने ml आपको लेना है गाइस, कितने टाइप को यूज़ करना है गाइस। सो गाइस इसमें आपको जो है 5 ml आपको यूज़ करना है, 5 से 10 ml आप यूज़ आप कर सकते हैं गाइस। और ये जो बिफोर डिनर आपको यूज़ करना है, और खाली पेट आपको यूज़ करना है, खाने से आधे घंटे पहले आपको यूज़ करना है गाइस। और ये इसका जो यूज़ आप करें काफ़ी अच्छा आपको इससे रिजल्ट मिलेगा, 2 से 3 बार यूज़ आप कर सकते हैं। बता देता हूँ कितने मैदे का आपको टॉनिक यूज़ करना है, कितने मैदे का आपको शरबत आपको लेना है गाइस। सो गाइस आपको 1 मंथ तक यूज़ आप कर सकते हैं गाइस। अगर आपको 1 मंथ का ये जो डिजीज़ हैं अगर ठीक हो जाते हैं गाइस, तो इसको जो है ना यूज़ करेंगे। सो गाइस आपको बता दूँ किस कंडीशन में इसको जो है यूज़ नहीं करना है। सो गाइस इसको जो डायबिटिक पेशेंट के लिए बिल्कुल नहीं यूज़ करना है गाइस, जिनको शुगर रोग जो हो रहा है, मधुमेह रोग जिनको हो रहा है गाइस, उनको बिल्कुल नहीं देना है गाइस ये, क्योंकि ये गाइस डायबिटिक पेशेंट के लिए बिल्कुल नहीं गाइस। सो गाइस आपको बता दूं कितने MRP में आपको अवेलेबल मिलेगा टॉनिक। सो गाइस आपको मिलेगा 152 के अप्रोक्सीमेट आपको अवेलेबल मिल जाएगा, 192 के आसपास आपको अवेलेबल मिल जाएगा। और ये किसी भी मेडिकल स्टोर से आपको अवेलेबल मिल जाएगा, एलोपैथिक मेडिकल स्टोर से आपको अवेलेबल मिल जाएगा, हमदर्द मेडिकल स्टोर से आपको अवेलेबल मिल जाएगा। जो है बात करूँ गाइस मैं आपको इसके बारे में बता देगा। सो वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो शेयर जरूर करें, चैनल पर नए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ में जो बेल आइकन बटन है उसको प्लीज़ प्रेस करना भूलें, क्योंकि मैं इस यूट्यूब चैनल पर डेली में कोई ना कोई ऐसी वीडियो डालता रहता हूँ गाइस। So guys, I hope you will like this video. So how do you like this video? You can comment below and keep sharing this video and keep spreading this video, and do share this video everywhere and do spread this video everywhere. So kindly subscribe to our YouTube channel and kindly hit the bell icon button press for watch more videos. So you can follow us on Instagram and you can follow us on Facebook page and you can follow our Twitter page. So keep yourself happy and keep yourself healthy and keep yourself safe. So until you stay connected with us, so meet in the next video. So thank guys and thanks for watching this video. तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। अपनी फैमिली का ध्यान रखें, अपने पेरेंट्स का ध्यान रखें, खुद का ध्यान रखें, खुश रहें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहेंगे। सो बस थैंक गाइस एंड थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो।